हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं पैसेंजर परमवीर। डेट है 11 अक्टूबर 2019 और टाइम है दोपहर के 2:15 बजे। अभी हम जाने लग रहे हैं कायरो से अलेक्जेंड्रिया। अभी हम कायरो में ही हैं और कायरो से अलेक्जेंड्रिया हम जाएंगे बस में। तो अलेक्जेंड्रिया एक शहर है जिधर काफ़ी सुंदर बीचेज़ है और वो समुद्र के साथ में इजिप्ट में कायरो से नॉर्थ में पड़ता है वो, और कायरो से लगभग 220 किलोमीटर दूर है। तो अगर आप इजिप्ट आते, कायरो आते, तो यू मस्ट गो टू अलेक्जेंड्रिया एज वेल। अब मैं आपको बता दूं कि आप अलेक्जेंड्रिया यहाँ से कैसे जा सकते हो। तो अलेक्जेंड्रिया के लिए ट्रेन है, पर ट्रेन थोड़ी महंगी है। उसके अलावा आप गाड़ी से भी जा सकते हो, गाड़ी रेंट करके। अगर आप पर्सनल ड्राइवर लेके जाते हो, सुबह जाके रात का होगे तो लगभग $1,000 उसका खर्चा आएगा। इंडिया के 7-8 हज़ार रुपये में आप गाड़ी लेके सेम दिन सुबह जाके रात को वापस आ सकते हो। और हम जा रहे हैं बस से। बस की टिकट डिपेंड करते हैं आप कौन सी बस पे जा रहे हो। लोकल बसें जब आपको रेलवे स्टेशन के बाहर मिल जाएगी, उनकी टिकट रहती है पर पर्सन 50 पाउंड, 60 पाउंड, 70 पाउंड। पाउंड का मतलब इजिप्शियन पाउंड। एक इजिप्शियन पाउंड में 4.4 इंडियन रुपीज़ है एज ऑफ नाउ। तो 50 पाउंड का मतलब कि लगभग 200-220 रुपये में आपको इंडिया के कायरो से अलेक्जेंड्रिया की टिकट मिल जाएगी। हम जा रहे हैं गो बस से। गो बस एक की बसेस थोड़ी अच्छी है और वो ट्रस्टेड है। उनकी मोबाइल एप्लीकेशन है, आप मोबाइल एप्लीकेशन से बस बुक कर सकते हो। हम गो बस से जा रहे हैं, लेकिन हमारे एप्लीकेशन में प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि हमारी बस है अभी 1 घंटे बाद 3:15 की, और हमारे ऐप में वो बुक नहीं हो रही। तो जिधर से वो बस डिपार्ट होनी है तारीर स्क्वायर, हम सीधा तारीर स्क्वायर की हमने ऊबर कर लिया और उधर जाके हम ऑफलाइन टिकट लेंगे। गो बस की हमारी टिकट उसमें दिखा रहा था 100 इजिप्शियन पाउंड, मतलब लोकल बसेस के लगभग 1.5-2 गुना इसका प्राइस है। लेकिन जो लोकल बसेस है वो जब पूरी भर जाएगी तब चलती है। गो बसेस का फिक्स टाइम है, उसी टाइम चलेगी और बसेस थोड़ी अच्छी है, चाहे भरे चाहे ना भरे वो बस चल पड़ेगी। अभी हम तारीर स्क्वायर जा रहे हैं, उधर से ऑफलाइन में बस लूँगा और आपको दिखाता हूँ बस कैसी होगी, सफ़र कैसा होगा, और आगे अलेक्जेंड्रिया तक आपको मैं वीडियो में बताऊँगा आप कैसे पहुँच सकते हो। बस का मैंने आपको आइडिया दे दिया सारा। ट्रेन में भी आप जा सकते हो, ट्रेन की टिकट शायद 150 पाउंड है अच्छी ट्रेन में आप जाओगे तो। और गाड़ी में तो जाने में लगभग 3 घंटे लगते हैं, बस में 3.5-4 घंटे तक आपको लग सकते हैं। तो अभी मैं हूँ नाइट रिवर के बिल्कुल ऊपर कायरो में। ये साथ में मेरे नाइट रिवर है और इसके ऊपर ये ब्रिज है। इस ब्रिज पे हम अभी चल रहे हैं। It's hard to breathe, but that's alright. Hush. और काफ़ी सारी जगह है कायरो में जिधर से जो गो बस की सर्विस है वो बसेस डिपार्ट होती है। तो जो भी स्टेशन या जो भी स्क्वायर आपके सबसे नज़दीक है आप उधर से अपनी बस बुक करा सकते हैं। गो बस नाम से उनकी एप्लीकेशन है, काफ़ी इजी टू यूज़ एप्लीकेशन है। हमारे सबसे पास में पड़ रहा था तहरीर स्क्वायर। हम कायरो के डाउनटाउन में, जो ओल्ड कायरो के पास में भी है, न्यू कायरो से काफ़ी दूर है, गीज़ा भी इधर से पास में। तो हमारे पास में सबसे तहरीर स्क्वायर पड़ रहा था, हमारे हॉस्टल से लगभग 1.5 किलोमीटर दूर था। तो अभी हमने अपना एक्स्ट्रा जो भी सामान है, वो एक काउच सर्फर थी उनके घर रखा है, कोरिया की है, वो यहीं कायरो में रहती है। एक्स्ट्रा जो भी बैग्स थे हम उसके घर रख के अभी जस्ट आए उधर, उसके घर से अब हमने तारीर स्क्वायर की ऊबर कराई है। अब हम तारीर स्क्वायर जा रहे हैं। एक और चीज़ मेरे पीछे भी कौन सा म्यूजियम है बोलनी है, इस म्यूजियम का नाम क्या? म्यूजियम ऑफ इजिप्शियन एंटीक्स है, काफ़ी फेमस म्यूजियम है वो। मेरे भी साथ में ही है, इधर पीछे गया है। इस म्यूजियम में मैं नहीं गया, इसकी वीडियो मैंने नहीं बनाई क्योंकि इसकी जो टिकट्स थी वो बहुत महंगी थी और फोटोग्राफी के लिए जो चार्जेस थे वो और भी महंगे थे। तो एक कई हज़ारों का पड़ता है मेरे को इसके अंदर जाना और वीडियो बनाना, इसलिए मैंने इसे अवॉइड कर लिया, इसे मैंने स्किप कर लिया। पर हाँ, पिरामिड्स हो गया, नाइट रिवर होगी, अलेक्जेंड्रिया हो जाएगा, और कायरो के जो बाज़ार वगैरह मार्केट्स हैं उनकी वीडियोज़ भी मैं आपको दिखा दूँगा। न्यू कायरो की थोड़ी दिखा दूँगा, तो मेन जगह हो जाएगी। पर हाँ, इतना एक चीज़ एक्सप्लोर मैं नहीं कर रहा कायरो में, क्योंकि हर जगह फोटोग्राफी के अलग से चार्जेज है। और कायरो जो है, इजिप्ट जो है, वो टूरिज्म पे ऑब्वियसली बहुत डिपेंड करता है, क्योंकि बहुत सारे यूरोपियंस इधर आते हैं, क्योंकि वन ऑफ द 7 वंडर्स भी इधर है। तो जो चार्जेज है वो सारे यूरोपियंस के हिसाब से इन्होंने रख रखे हैं, और जो हमारे लिए काफ़ी महंगे पड़ते हैं। हम आगे गो बस के ऑफिस में, और बस यहाँ से अभी 3 बजे है और बस लगभग 3:15 बजे यहाँ से निकलेगी। पास में ब्रिज है, ब्रिज के नीचे जाके बस लेनी है। बस की टिकट 100 पाउंड ही थी, जैसे मैंने आपको बताया था ऑनलाइन बुक नहीं होती, तो हमने ऑफलाइन 3 टिकट्स ले ली 300 पाउंड की, इंडिया के लगभग 1300 रुपये 3 टिकट्स के। और जो टाइम ये बता रहे हैं यहाँ से अलेक्जेंड्रिया पहुँचने को बता रहे हैं 3 घंटे में पहुँच जाएगी। इसका मतलब काफ़ी अच्छी बस होगी, क्योंकि 200+ किलोमीटर है। तो एवरेज स्पीड अराउंड 70-80 की एवरेज स्पीड ये देगी बस।
और एलेक्जेंड्रिया में रुकने के लिए मैं एयरबीएनबी में मैंने एक घर देखा है अभी, एक छोटा अपार्टमेंट है 1 बेडरूम का, उससे मैं उससे बात कर रहा हूँ, तो होपफुली वो बुक हो जाए। तो 15 मिनट दूर है बीच से, तो वो मैं बुक कराऊँगा वहाँ के लिए। ये है गो बस, काफ़ी अच्छी बस है। अभी हम बस में बैठ गए और बस लेने के लिए हमें तारीर स्क्वायर पे एग्जैक्टली इनका ऑफिस नहीं, इनका ऑफिस है एक जगह जिसका नाम है रैमसीज। तारीर स्क्वायर से लगभग 850 मीटर दूर है, उधर आप पैदल वॉक करके भी आ सकते हो, पर काफ़ी धूप थी और हम बस के लिए लेट हो रहे थे। 3:15 बज गया, बस अभी चलने वाली है। तो हम लेट हो रहे थे इसलिए हमने ऊबर ले ली। ऊबर ने लगभग 13 पाउंड लिए थे, इजिप्शियन पाउंड, वहाँ से 900 मीटर के यहाँ तक आने के। तो एग्जैक्टली तारीर स्क्वायर पे गो बस का ऑफिस नहीं है, तारीर स्क्वायर से थोड़ा सा दूर है, 900 मीटर दूर है, आप गूगल मैप्स पे देख सकते हैं। बस की टिकट हमारी पर पर्सन 100 पाउंड की पड़ी, पर पर्सन लगभग 450 इंडियन रुपीज़ या 440। 3 घंटे का ये सफ़र, 3 घंटे में सफ़र तय कर लेगी। हमने उनसे पूछा था 3:15 3:30 तक ये चलेगी और 6:30 बजे अलेक्जेंड्रिया पहुँचा देगी होपफुली। बस काफ़ी अच्छी है, एयर कंडीशनड है और धूप के लिए कर्टेंस है, कोई गर्मी नहीं लग रही, सीट्स काफ़ी अच्छी है, लेग स्पेस अच्छा है काफ़ी, नॉर्मल बसेस के हिसाब से तो काफ़ी ज़्यादा है। ये खाना रखने के लिए, पानी रखने के लिए इन्हें भी दिए है, ये पकड़ने के लिए भी दिए। काफ़ी अच्छी बस है और मेन बात है बस बिल्कुल खाली है, सिर्फ हम 3 जने, आगे 2-3 पैसेंजर्स और हैं। और ऊपर ये एयर कंडीशन सेट करने का भी एयरप्लेन की तरह, तो आई थिंक वर्थ इट है ये, इसके 100 पाउंड देना। बस अभी शायद चल पड़ी और ये इनका बस स्टॉप है इधर, ये बाद की बसेज है। अभी हम अपनी लोकेशन पे आ गए अलेक्जेंड्रिया में, बस स्टॉप से जिधर हमें रुकना था, एयरबीएनबी जो हमारा था। ये जो रोड है, ये जो लोकेलिटी है, अपने को बोल रहा है, ये ऐसे ही लग रहा है जैसे इंडिया की कोई लोकेलिटी है, कोई गली मोहल्ला है, और इतना डेवलप नहीं है कैरो की तरह। अभी घर दिखाता हूँ आपको, घर में जाके एक बार ही हमारे होस्ट आ रहे हैं नीचे। शुक्रान। You know what Habibi means? Yeah, it's like loved one or dear. Yeah, my love. Yeah. अभी हम जो हमारे एयरबीएनबी होस्ट है, इज रियली नाइस गाय, उनके घर के नीचे एक सीरियन रेस्टोरेंट था, ये हमें उधर ले गए कि तुम्हें खाना खाना इधर खा लेना। इधर हम आए तो काफ़ी खुश हो गए। दिस इज कुनाफा, राइट? Kunafa. Yeah. Stuffed with like custard. Okay, custard. Yes. So they gave us free sweets. Wow. Amazing. शुक्रान। أنا جايبهم من هنا. حبيبي. अभी हम आ गए हैं हमारे एयरबीएनबी में। 2 बेडरूम का अपार्टमेंट है प्लस एक ड्राइंग रूम है, बहुत बड़ा अपार्टमेंट है 3 जनों के लिए। मुझे लगा कि एक ही रूम था, मैंने फोटोज देखे बिना बुक कर दिया था क्योंकि ये चीप था। इंडिया के लगभग 1550 रुपये का था, सर्विस फीस मिला के 1700 रुपये का रूम था, सॉरी ये अपार्टमेंट था। और जो होस्ट हमारे, वो आपने वीडियो में देखा कितने अच्छे हैं। ही यूज्ड टू लिव इन स्विट्जरलैंड और अनलाइक अदर इजिप्शियंस, उनकी इंग्लिश काफ़ी अच्छी है। और वो आसपास हमें दुकानें भी दिखा रहे जिधर हम खाना खा सकते हैं सस्ता, और नीचे दिखाया काफ़ी अच्छी ये बिल्डिंग है। वो 10th फ्लोर पे रहते हैं, 7th फ्लोर पे हमारे अपार्टमेंट है। आपको मैं रूम्स दिखा देता हूँ। इसके बाद अभी हम लेट हो रहे हैं, अभी बज गया रात के 8:45 हो गए और हम अभी डिनर पे जा रहे हैं। एक और काउच सर्फर है यहीं की लोकल, उनका मेरे पास मैसेज आया था
तो हम उनके साथ हैंग आउट करेंगे अभी और कहीं डिनर करने जाएंगे, उसके बाद वापस हम यहाँ पे आएंगे। आपको मैं थोड़ा सा अपार्टमेंट दिखा देता हूँ कैसा है। ये 2 बंक बेड्स है, इसके अलावा एक ये सिंगल बेड है, वॉशिंग मशीन, इधर रेस्ट रूम, इधर दोबारा बंक बेड्स और वो शायद कपड़े सुखाने के लिए उधर खिड़की है, और ये इधर फैन है, खूब सारी कुर्सियाँ, लेफ्ट में किचन है, फ्रिज और ये स्टोव। और अभी अभी हमने एक्सरसाइज करी थी तो प्रोटीन पड़ा इधर, जस्ट अभी हमने आते एक्सरसाइज करी थी और अब हम निकलेंगे। ये ड्राइंग रूम है, इधर की बालकनी है, ये ऊपर से नीचे का नज़ारा। 7th फ्लोर पे हम अभी। छोटा सा टीवी भी है, वाईफाई है, दैट्स इट। तो ये था हमारा अपार्टमेंट और मैंने आपको कैरो से हमारी अलेक्जेंड्रिया की जर्नी दिखा दी है। आई होप आपको आइडिया हो गया होगा कि आपके पास क्या क्या ऑप्शन है अलेक्जेंड्रिया आने के। ये सिटी इतनी डेवलप नहीं है कैरो जितनी, और इधर शायद पहले वर्ल्ड की सबसे बड़ी लाइब्रेरी थी जो आग में जल गई थी, ऐसा कुछ है। और सिटी इतनी डेवलप नहीं है, पर बीचेज वगैरह बहुत सुंदर है, वो हम कल एक्सप्लोर करेंगे, वो मैं आपको अलग वीडियो में दिखाऊंगा। अभी हम जा रहे हैं किसी कैफ़े में और किसी और काउच सर्फर के साथ। अभी ऊबर हम बुक कर रहे हैं और बस अभी 5 मिनट में निकल रहे हैं। वो मैं लेने ही आ रहे हैं, सॉरी, उन्होंने ऊबर बुक कर रखी है और वो 5 मिनट में आने वाली है। उसके बाद हम यहाँ से निकलेंगे। गर्मी बहुत है क्योंकि मैंने पंखा नहीं चला रखा और इधर AC नहीं है, और थोड़ा सा ह्यूमिड है इधर का टेम्परेचर क्योंकि पास में समुद्र है। तो ये थी मेरी वीडियो। आई होप यू रियली लाइक्ड इट। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। गुड बाय, हैव अ ग्रेट डे।